मेरे सभी भाइयों को नमस्कार। ऑपरेटर एकता जिंदाबाद। देख सकते हो सनी का 210 मशीन है। चेन उठाना और चेन उठा के ज़रा घुमाना भाई। देखो ये घुमाने का हमारा ऑपरेटर भाई प्रयास कर रहा है, पर उसका आवाज़ देखिए, ऐसा लग रहा है जो ट्रक मोटर का जो सन गियर होता है मेन, वो ऐसा लग रहा है कि टूट चुका है। और ये देखो इसके अंदर ऑयल भी था और देखो कितनी सारी एमरी इसमें जमा है। क्या कारण हो सकता है कि ऑयल होने के बाद भी उसका मेन गियर जो टूट चुका है। अगर आपको जानकारी है तो ज़रूर कमेंट करें, ताकि जो नए ऑपरेटर है, हेल्पर है, उनको भी जानकारी हो सके। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए पेज को जरूर फॉलो करें, ताकि ऐसी जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।